बकरी को खांसी और नज़ला अक्सर मौसम तब्दील होने की वजह से होता है। या तो बारिश होती है या फिर माहौल गंदा होता है जो फार्म होता है उसका, या फिर जो है ना सब्ज़ चारा बहुत ज़्यादा खा लेता है जानवर। नॉर्मल नज़ला और ज़ुकाम के लिए ये देसी टोटका इस्तेमाल करें। थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा पीस कर या उसका रस निकाल कर गुड़ के साथ दे दें, या फिर चारे में उसके मलट्ठी का पाउडर इस्तेमाल करें, या फिर शहद के 2 चम्मच सुबह शाम उसे दें। ये नॉर्मल खांसी के लिए है। अगर बहुत ज़्यादा खांसी और ज़ुकाम है और इसके अलावा उसे बुखार भी है तो आप डॉक्टर से रजू कर सकते हैं। मज़ीद टिप्स के लिए फॉलो गोट प्रॉफिट।